अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह के फज़ल व करम से आप सब ठीक-ठाक होंगे। आज की वीडियो जो हमारी है, इस मौसम में जो सर्दियों का मौसम चल रहा है, जानवरों को अफारे का मसला ज़्यादा हो जाता है। तो आज की वीडियो में आपको कुछ अहम एहतियात भी बतानी है और उसके अलावा देसी इलाज भी आपको बताना है। ये वीडियो आपको आगे फ्यूचर में या इन दिनों आगे काम आ सकती है, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक मुकम्मल देखना है ताकि आपको मुकम्मल जो है वो मालूमात मिल सके। अगर आपने हमारे चैनल या हमारे पेज को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि हमारी जो न्यू आने वाली वीडियोज़ है आप तक बआसानी पहुंच सकें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक, कमेंट्स और शेयर लाजमी करना है। दोस्तों, सर्दियों के मौसम में जो सब्ज़ चारा होता है उसका इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता है। नमी वाला चारा, लहसुन हो गया, बरसीम हो गया। तो कुछ दोस्त गलती ये करते हैं कि इसमें तूड़ी का इस्तेमाल नहीं करते और ख़ालिस चारा जानवर को दे देते हैं और वाफिर मिकदार में खिला देते हैं और एकदम ही खिला देते हैं। कोई भी नया चारा है, आप कोशिश किया करें या कोई नई खुराक जानवर को खिलाते हैं तो कोशिश किया करें कि थोड़ी मिकदार से स्टार्ट किया करें और फिर आहिस्ता-आहिस्ता से उसकी क्वांटिटी जो है वो बढ़ाया करें। और चारा कोई भी है, सब्ज़ चारा, हरा चारा कोई भी है, उसमें तूड़ी का इस्तेमाल लाज़मी किया करें। और इसके अलावा जब जानवर को अफारा हो जाता है तो फिर ये कुछ टाइम ही होता है आपके पास, अगर उसके अंदर-अंदर जानवर ठीक हो जाए तो ठीक, ही नहीं तो जानवर की जान जा सकती है। अगर अल्लाह ना करे आपके जानवर को अफारा हो जाए तो फिर आपने करना ये है, इसका पता क्या चलता है कि जानवर अपनी टाँगें जो है ना वो मारता है और वो खड़ा नहीं होता, मतलब बैठ जाता है या लेट जाता है। आखिरी जो पोज़ीशन जानवर की हो जाती है वो लेट जाता है जानवर इसमें, और जानवर की बाईं तरफ से पेट जो है ना वो ज़्यादा फूल जाता है। तो आप अपने जानवरों को चेक किया करें, ठीक है? उसका जुगाली वाला सिस्टम, वो जुगाली जानवर मार रहा है या नहीं मार रहा है, इसको भी आप खुसूसी तौर पे इस पे नज़र रखा करें। और हाज़मे वाला मसाला पाउडर जो है, मीठा सोडा जो है, अपने जानवरों को बाकायदगी से इस्तेमाल करवाया करें। अच्छा, अगर आपके जानवर को अल्लाह ना करे अफारा हो जाए तो सबसे पहले आपने काल्को शार्ट एक सिरप मिलता है और भी इस तरह के कई सिरप मिलते हैं, वेटनरी स्टोर से मिल जाते हैं, वो आपके पास मौजूद होने चाहिए, ठीक है? तो वो आप जनाब नीम गर्म पानी में मिक्स करके थोड़ा-सा सरसों का तेल भी साथ ऐड कर लें, 100 ग्राम सरसों का तेल हो जाए और ये अपने जानवर को पिला दें। इससे उम्मीद है कि आपका जानवर, अगर उसको कम जो है ना उसकी शिद्दत होगी अफारे की, तो जानवर आपका ठीक हो जाएगा। इसके अलावा जानवर को सरसों के तेल में जो है, अब 1 पाव या आधा किलो सरसों के तेल में 40 सीसी जो है तारपीन का तेल आप उसमें मिक्स करके अपने जानवर को पिला दिया करें। इससे भी जो है जानवर को अफ़ाका होता है। इसके अलावा जानवर को मीठा सोडा तकरीबन 100 से 150 ग्राम बड़े जानवर को और 20 से 30 ग्राम छोटे जानवर को नीम गर्म पानी में मिक्स करके अपने जानवर को पिलाएँ, तो इससे भी जो है वो अफ़ाका होता है। दोस्तों, एक मुशाहिदे में जो अचार का तेल होता है, 1 पाव से आधा किलो अचार बड़े जानवर को इस्तेमाल करवाने से, अफारे की जब उसको सूरत बनी हो तो उसमें अचार का तेल इस्तेमाल करवाने से भी उसको अफाका होता है। तो अगर ऐसी सूरत हाल बन जाए तो आप 1 पाव से आधा किलो तक अचार का तेल भी अपने जानवर को पिला सकते हैं। दोस्तों, आपने करना ये है कि अक्सर मैं देखता हूँ कि जो है ना वो फ़ेसबुक पर बहुत सारे लोग कमेंट्स करते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें पूछते हैं कि जो मैं हैरान होता हूँ कि यार, वेटनरी डॉक्टर से आपका जो है वो राब्ता होना चाहिए, ठीक है? कोई अच्छा वेटनरी डॉक्टर आपके पास होना चाहिए। हर बीमारी का, हर मसले का इलाज ज़रूरी नहीं है कि आपको फ़ेसबुक से मिलेगा और किसी के मशवरे से ही मिलेगा। अक्सर मसाइल, असल बीमारियाँ अक्सर ऐसी होती हैं जो मुआयना करने पे, तशख़ीस करने पे पता चलती है कि जानवर को क्या मसला है। तो अपने वेटनरी डॉक्टर को बुलाया करें, ऐसी सूरत हाल अगर बन जाए तो फ़ौरन अपने वेटनरी डॉक्टर से भी राब्ता करें। और ये अगर सारी चीज़ें नहीं काम करी तो आखिरी जो हल होता है वो जानवर के पेट में नेज़ल मारी जाती है, उससे फिर जो है जानवर के पेट से हवा निकाली जाती है और ये एक आम बंदा नहीं मार सकता। ये तजर्बाकार बंदा या एक वेटनरी डॉक्टर ही मार के उसके पेट से हवा जो है वो निकाल सकता है। दोस्तों, ये सारी बातें जो हैं इन पे आपने अमल करना है। सब्ज़ चारा जो है कोशिश किया करें कि उसको थोड़ी-सी धूप भी लगा लिया करें। अगर जानवर को धूप लगेगी तो उसमें ज़रा नमी कम हो जाएगी। नमी कम हो जाएगी तो आपके जानवर को वो चारा नुकसान नहीं देगा। ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आएगी। अगर आपकी वीडियो अच्छी लगे, लाइक, कमेंट्स और शेयर लाज़मी कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख़्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।